देखिए क्या हुआ जब एक स्टेशन पर ट्रेन का लोको पायलट ट्रेन को रोकना ही भूल गया। दरअसल यह घटना केरल के चेरियानाड रेलवे स्टेशन का है। जैसे ही स्टेशन पर वेनाड एक्सप्रेस के आने का अनाउंसमेंट हुआ तो लोग अपना सामान लेकर प्लेटफॉर्म पर खड़े हो गए, लेकिन ट्रेन नॉन स्टॉप ही निकल गई। और लगभग 700 मीटर बाद लोको पायलट को याद आया कि भैया यहाँ तो ट्रेन को रोकना था। फिर क्या बाद में ट्रेन को रिवर्स लाया गया। क्या लोको पायलट की ये छोटी सी गलती बड़े दुर्घटना